इस साइड से इस सिविक की बहुत ज्यादा आवाज आ रही थी। मैंने जब इस गाड़ी को चेक किया, ज्यादातर सिविक के अंदर, रिबर्थ के अंदर ये आवाजें आती हैं कि ये ड्राइवर साइड से बहुत ज्यादा बैड साउंड आता है। तो इस गाड़ी के अंदर जो मसला है वो क्या है, दो ही मसले आते हैं, या तो बेल्ट का एडजस्टर खराब हो जाता है या टाइमिंग ये माउंटिंग खराब हो जाता है। दिखने में आपको ये ठीक नजर आ रहा है, लेकिन अभी मैं आपको ये चेक करवाता हूँ। ये आप चेक करें जी, इसके अंदर से ऑयल गिरना शुरू हो जाएगा इस साइड पे। ये देखें जी, ये देखें, ये इसके अंदर ये ऑयल माउंटिंग होता है, इसके अंदर से ऑयल निकल रहा है, ये अंदर से टूट गया माउंटिंग। और इसकी जगह पे लोग लोकल भी फिटिंग करवा लेते हैं जो कि फ्लेक्सिबल नहीं होता। इससे गाड़ी के अंदर वाइब्रेशन आती है। आपकी गाड़ी का अगर ये माउंटिंग टूट गया है तो आपने ऑयल वाला जो जेन्युइन ओरिजिनल होता है वो लगाना है। इससे गाड़ी के बॉडी के अंदर वाइब्रेशन नहीं आएगी। अगर वाइब्रेशन अगर आपकी सिविक के अंदर आ रही है तो चेक कर लें, ये माउंटिंग आपका लोकल लगा होगा। इस तरह आपकी गाड़ी की वाइब्रेशन इसकी वजह से आ रही होगी। अल शरीफ ऑटो केयर, EFI इलेक्शन एंड कार।